गाइस आज मेरे पास ये 20 लोगों की लिस्ट है और मुझे इसको टाइप करके देना है मात्र 20 मिनट में। और गाइस इन 20 लोगों की लिस्ट में इनका नाम, आधार कार्ड नंबर, बैंक खाता संख्या, बैंक का नाम, आईएफएससी कोड, डेट ऑफ बर्थ सब डालना है। और 20 लोगों की लिस्ट को मुझे 20 मिनट में निपटाना है क्योंकि 9 बजे तक इनको चाहिए ही चाहिए। गाइस अभी टाइम हो रहा है 8:34। तो मुझे 5 मिनट पहले ही इसको टाइप कर देना पड़ेगा ताकि 5 मिनट रहे उनको भेजने के लिए। चलो गाइस इसको फटाफट टाइप करके देखते हैं कितना टाइम लगता है। गाइस अभी लगभग 10 मिनट हो चुके हैं और अभी मेरे पास आधी फाइल पूरी की है। तो मेरे हिसाब से 10 मिनट में आधी फाइल जो बाकी है वो भी पूरी हो जाएगी। कितनी हो गई? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 फाइलें हो चुकी हैं और अभी 11 फाइल मेरे हाथ में है। तो इनको भी फटाफट से कर देता हूँ गाइस, काम हो जाएगा मेरा गाइस। चलो फाइनली गाइस मेरी ये लास्ट लिस्ट थी और ये भी टाइप हो गई। तो गाइस इतनी सारी लिस्ट थी, मैंने इसको 20 मिनट में टाइप कर दिया है। अब भेज देता हूँ मैं सुरेश मामा को। गाइस टाइम देख सकते हो, बिल्कुल 9 बज गए हैं, करेक्ट 9 बज गए हैं। और सुरेश मामा को मैं ये फाइल भेज देता हूँ। ये मैंने सेव करी डाउनलोड में और ये झनकट की फाइल थी जो मैं अभी टाइप कर रहा था। गाइस ऐसी टेक्नोलॉजी से भरी वीडियो मिलती रहेंगी और चैलेंजिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज चाहिए गाइस। टाइपिंग स्पीड देखा गाइस, जो ऑफिस में काम करते हैं वो मैं दुकान में बैठे बैठे कर देता हूँ। सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस लाइक कर देना वीडियो को।